यहाँ जिन पे सामने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन्नात को इस्लाम की दावत दी थी और उन्होंने इस्लाम कबूल किया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी इमामत में उनको नमाज़ पढ़ाई थी इस जगह में। उस वक्त तो कुछ नहीं था, फिर बाद में अब अंदर जाने देते हैं कि नहीं? ये नमाज के टाइम खुलती है, इस टाइम बंद होगा। अच्छा, नमाज के टाइम खुलती है, फिर नमाज के बाद बंद होगा। अच्छा अच्छा, ऐसा छोटी थी है ना जी, ये यहाँ से लेके यहाँ, ये सामने हरम शरीफ जो